मैंने अपने सब्सक्राइबर्स को फिशेस गिफ्ट करी। तो हे गाइस व्हाट्सअप गाइस, मेरी एंजल फिश को मेरी मोली फिश ने मार दिया, तो मेरी बस खाली एक ये वाली एंजल फिश बची हुई थी। तो मैंने सोचा अपनी ये वाली एंजल फिश को अपने फ्रेंड की फिश शॉप पे ले जाता हूँ। और मेरे फ्रेंड ने एंजल फिश का टेम्परेचर मेंटेन करने रख दिया है एक्वेरियम में। डूड तुम्हारा भाई सोच रहा था यहाँ से 2-3 फिशेस ले लेता हूँ। एंजल फिश का टेम्परेचर मेंटेन हो गया है। नबील भाई, हम आपके बहुत बड़े फैन हैं। हम आपके लिए ब्लड फॉर्म लाए। आप ये अपनी जंगली मछलियों को खिलाना। जंगली मछली को ब्लड वॉर्म्स लाओ भाई। जी भाई। अरे ये तो निकल रहा है भाई हल्का सा।